मैं इस तांत्रिक के ऊपर थूक देता हूँ। मैं भी इस तांत्रिक के ऊपर थूक देता हूँ। और मैं भी इस तांत्रिक के ऊपर थूक दूंगा। अरे बच्चों, तुम लोग इस तांत्रिक के ऊपर थूकने का साहस किसने दिया? अरे पापा ये कोई तांत्रिक बंत्रिक नहीं है। इसका असली रूप देख के सब लोग डर जाएगा। लेकिन उससे पहले तुम तुम्हारे पापा से प्यार करते हो तो वीडियो के एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अरे बाप रे, एक जॉम्बी है, मैं भी इसका मुंह में थूक देता हूँ।